बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं? उम्मीद है खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह आप सब की हिफाजत फरमाए। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, मौसम की तब्दीली के साथ ऐसी कैफियत बहुत ज़्यादा वारिद होती हैं। आजकल जबकि सर्द मौसम शिद्दत के साथ शिद्दत अख्तियार कर रहा है, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम बहुत ज़्यादा है। तीनों चीज़ें अलग अलग हैं। इन तीनों के लिए एक नुस्खा जो मेरे वालिद मोहतरम अल्लाह अगरी के रहमत फरमाए मियाँ जी नज़ीर अहमद साहब, वो मेरे हाथ से बनवाया करते थे। लंबा अरसा वो लौक यानी चटनी टाइप बनता था, और जो भी कोई आता, बच्चा आता, बूढ़ा आता, सबको कहते वो दवाई दे दो डब्बी में डाल के खांसी के लिए। और पैसे भी नहीं लेते थे उससे, लेकिन हम तो पैसे लेते हैं, महंगाई का दौर है। ये नुस्खा आपकी नज़र करना था, ये नुस्खा आप नोट कर लें, बनाएं, घर में बना के रखें। अगर किसी को खांसी का मसला हो, चाहे वो खुश खांसी हो, चाहे वो तर खांसी हो, बलगमी हो, बलगम ना निकल रहा हो, ज़ुकाम की कैफियत रहती हो, इन सब इलामात के लिए एक ही नुस्खा अल्लाह के फजल करम से 100% कामयाब रहता है। किसी भी अच्छे पंसारी के पास चले जाएं आप, और उस पंसारी से आपने 3 चीज़ें मांगनी है और खालिस मांगनी है। उनमें एक काकड़ सिंघी, एक दरख्त के ऊपर ये फल सा लगता है, बिल्कुल सींग की तरह का, इतना इतना लंबा टेढ़ा सा, सुर्खी माइल होता है जब ये नया होता है। जब ये पुराना हो जाए तो इसका रंग भी डार्क हो जाता है। उसको तोड़े तो अंदर से सफेद से रंग का पाउडर भी निकलता है। काकड़ सिंघी 50 ग्राम। अभल, ये गोल गोल दाने से होते हैं, हाउ बेर भी इसको कहते हैं, ये भी 50 ग्राम। तीसरी चीज है तुखम कनूचा। ये बीज होते हैं, जिस तरह कह लें कि बाजरे के बीज नहीं होते, इस तरह के ये बीज होते हैं। ये तीनों चीजें आपने ले लेनी है, इनको बारीक करके, जितना बारीक कर सकते हैं कर लें। अब 3 गुना आपने शहद लेना है। मसलन ये 150 ग्राम है ना, तो 150 को 3 से आप जरब दे लें, उतना शहद आप इसमें शामिल कर लें खालिस। ये चटनी सी बन जाएगी, आप इसको महफूज कर लें। बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, सब के लिए दिन में 4 से 5 बार ये हाफ टी स्पून, बड़ों को तो बड़ा चम्मच भी दे सकते हैं आप, चम्मच भर के उनको कहेंगे ये मुंह में रख के इसको निगल लें, चूस के खाएं, और थोड़ी देर के बाद गर्म पानी पी लें। जितनी भी शदीद खांसी हो, जितना भी जुकाम ने तंग किया हो, नज़ले ने तंग किया हो, अल्लाह की रहमत से इससे अफाका हो जाता है। जब तक इलामात आपकी ये ठीक ना हो, इसको जारी रखें, इस्तेमाल करें। तो ये नुस्खा भी अल्लाह के फजल करम से, अपनी मिसाल आप है। ये नुस्खा मैं दावे से कहता हूँ आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा। ये हमारा खानदानी नुस्खा था जो आपकी नज़र किया है। उम्मीद है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इससे फ़ायदा उठाएंगे और इस चीज़ को दूसरों तक कन्वर्ट भी करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें हक सच बोलने की तौफीक अता फरमाए, और हम लोगों को सही गाइड करें, मिस गाइड ना करें। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।